हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर शोइंग लव फॉर माय चैनल। तो ये वीडियो मैंने अभी बनाया है वाई आई अपग्रेडेड फ्रॉम 16 GB रैम टू 32 GB। तो एक्चुअली डुअल चैनल रैम का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी इन्हेंस हो जाता है। और तो मैंने अभी और 16 GB का रैम मंगाया है, अभी वो ऑर्डर आया नहीं है। वो एक बार आता है तो मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा, हाउ टू फिट रैम बाई योर सेल्फ। और जब रिसेंटली मैंने सीपीयू बिल्ड किया था विद राइजन 5 4600G, वो आई जी पी यू है। तो मैंने ग्राफिक्स कार्ड अलग से नहीं लिया था, बिकॉज मुझे उतना लाइक खर्च नहीं करना था सीपीयू बिल्ड पे। तो मैंने 30,000 के बजट में किया है वो, और आई वॉज क्वाइट हैप्पी विद परफॉर्मेंस ऑफ दिस सीपीयू। लेकिन जब पहले मैं माइक्रोसॉफ्ट क्लिप चैम्प यूज करता था वीडियो एडिटिंग के लिए, तो अब मैं डाविंची रिजॉल्व है उसको सीख रहा हूँ। तो मुझे इसमें थोड़ा लैक फील हो रहा है। ये जो डाविंची रिजॉल्व है, जबकि मैं अभी बेसिक सा वीडियो एडिट कर रहा हूँ, ज़्यादा इफेक्ट वगैरह डाल के नहीं। तो डेफिनेटली ये अगर आप बहुत ज़्यादा इफेक्ट वगैरह डाल के करो तो आई जी पी उतना सपोर्ट नहीं करेगा, तो आपको जी पी यू भी अपग्रेड करना होगा। तो मैंने स्टार्ट किया है रैम से, क्योंकि वो छोटा अमाउंट है। अराउंड 2200 में मैंने अमेजोन पे ऑर्डर किया है। तो पहले देखता हूँ क्या परफॉर्मेंस इन्हेंसमेंट होता है। अगर मुझे लगता है कि अभी भी प्रॉब्लम है तो फिर मैं जीपीयू भी अपग्रेड करूँगा। तो रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया जहाँ मैंने हाउ टू अपग्रेड आई जी पी यू वी रैम, वो आप देख सकते हो मेरे चैनल पे है। तो मैंने अपना 512 से 2 GB किया है। तो मेरा जो मेनली जब आप वीडियो एडिट करते हो तो वो रैम बहुत कंज्यूम करता है, लेकिन जब आप एक्सपोर्ट करते हो तो वो जीपीयू कंज्यूम करता है। तो जब आप देखोगे, एक्सपोर्ट कर रहा था मैं पहले जब 512 था, तो मेरा एक्सपोर्ट का जो एफ आ रहा था वो अराउंड 15 to 18 आ रहा था। जब मैंने इसे 2 GB किया है तो आई कैन सी ऑन एवरेज 45 44 FPS आ रहा है, समटाइम आई इवन सौ 60। तो कुछ तो परफॉर्मेंस इंक्रीज हुआ है, और लैग भी उतना मुझे अभी फील नहीं हो रहा है। बट मैंने अभी जैसा बताया सीख रहा हूँ, तो ज़्यादा इफेक्ट नहीं डाला है वीडियो में। तो देखता हूँ अगर इन फ्यूचर मुझे जरूरत पड़ा तो मैं वो भी अपग्रेड करूँगा। थैंक यू गाइज। मैंने नया चैनल शुरू किया है पीसी बिल्ड पे, तो प्लीज़ वॉच दैट ऑल्सो। थैंक यू गाइज, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।